मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं धर्मेंद्र। आप देख रहे हैं ऑनलाइन फ्री स्टडी यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, इस वीडियो में देखने वाले हम आरआरबी जेईई सीबीटी 2 का रिजल्ट जो है डेट कब तक आएगा, उसका जो है टीयर 2 जो है उसका रिजल्ट आना बाकी है। फ्रेंड देखिए, आपको एक चीज़ और बता दूं फ्रेंड्स, जो आपका रिजल्ट जो सीबीटी 2 था, जिसका एग्ज़ाम आपने दिया था और उसका जो आंसर कीज़ आई थी, फाइनल आंसर कीज़, उसमें जो है प्रॉब्लम आ रही थी। अभी भी उसके रिवर्ट आ रहे हैं, मेल आ रहे हैं कि जो फाइनल आंसर की इसमें कुछ ऑब्जेक्शन थे, कुछ आंसर जो थे, क्वेश्चन जो थे वो गलत थे। कुछ क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी बताए थे, 4 से 5 में क्वेश्चन बता चुका हूँ अलग अलग शिफ्ट में, जो कि गलत थे। तो फ्रेंड्स, अभी हम बात करने वाले हैं आपके आरआरबी जेईई सीबीटी 2 का एग्ज़ाम का जो एग्ज़ाम डेट है वह क्या है। और अभी तक जो है, देखिए, आरआरबी की नहीं बोलूँगा कि ऑफिशियल आ चुका है या नहीं आ चुका, लेकिन जो एक न्यूज़पेपर है, पहले ही मैंने आपको बताया कि उस न्यूज़पेपर ने हमेशा लगभग जो है, हमेशा नहीं कहूँगा, लगभग जो है एग्ज़ाम का जो डेट है और टाइमिंग जो है वो सही बताया। आपको एएलपी में भी उन्होंने बताया है, ठीक है, जेईई का फर्स्ट था उस टाइम भी बताया है, और ग्रुप डी था उस टाइम भी उन्होंने सही डेट बताया है। तो फ्रेंड्स, वही देखने वाले हैं, और प्लस एक और न्यूज़पेपर देखने वाले जो कि वेरीफाई करेगा कि हाँ ये डेट सही है, ठीक है। चलेंगे ऑनलाइन, और आपकी जो एग्ज़ाम, आपके अगर किसी भी एग्ज़ाम के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो आपके लिए जो वीडियोस यहाँ पर चल रही है वो बहुत अच्छी क्वेश्चन हैं, आप उनको लगाइए। अगर ऐसी क्वेश्चन लगाना चाहते हैं तो ऑनलाइन फ्री स्टडी को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा, जैसे कि जितनी वीडियोस की नोटिफिकेशन है वो आप देख पाएँ, और उन नोटिफिकेशन आने के बाद वीडियोस देख पाएँ और उनको अपना प्रैक्टिस टेस्ट लगा पाए, ठीक है। प्रैक्टिस टेस्ट लगाना है तो आप टेलीग्राम ग्रुप पे जाइए, टेलीग्राम ग्रुप पे प्रैक्टिस टेस्ट मिल जाएंगे। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है ऑनलाइन फ्री स्टडी। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पर हम आ गए हैं गूगल पे, हमने जो है सर्च करा है आरआरबी जेईई सीबीटी 2 रिजल्ट डेट। बहुत सारे आपको जो है परिणाम दिख जाएंगे रिजल्ट के लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो विश्वसनीय है वो है इंडियन एक्सप्रेस, ठीक है। मैं पहले ही बता चुका हूँ कि इंडियन एक्सप्रेस जो है सही बता रहा है, ठीक है। और इसके अलावा कौन जो है वो बता सकता है हमें रिजल्ट का डेट, वो भी हम इसमें देखने वाले हैं, ठीक है। देखिए, सबसे पहली बात, इंडियन एक्सप्रेस जो है इसने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 15 सितंबर तक आ सकता है। कि मैं जूम करके बता देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। जो आरआरबी जेईई सीबीटी 2 का रिजल्ट है वो 15 नवंबर तक जूनियर इंजीनियर जेईई का पद भर्ती के आयोजित परीक्षा का परिणाम जो है घोषित करेंगे। रेलवे के एक वरिष्ठ अधिकारी ने ये इंडियन एक्सप्रेस जो है उसको जो है जानकारी दी है, ठीक है। इसके अलावा कौन है जिसने और भी इस बात की पुष्टि करी है, तो वो देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे चलेंगे हम, ऑन इंडिया भी दिख रहा है, ये भी जो है न्यूज़ देता है, और ये भी जो है आपको न्यूज़ प्रोवाइड करता है कि जो एग्ज़ाम है वह कब होंगे, कैसे होंगे, क्या रिज़ल्ट आएगा, कब तक रिज़ल्ट आएगा, ये सारी जानकारी, ठीक है। चलिए इसको जूम कर लेते हैं, इस साइड आ रहा है तो ये, ओके, ठीक है। देखिए यहाँ पर जी जो है, देखिए इन्हें पूरी पहले डिटेल बता दी है, उसके बाद डिटेल बताने के बाद यहाँ पर एक कॉलम में यहाँ पर लिखा है इन्होंने, ठीक है। मैं यहाँ पर और भी जूम करके बता देता हूँ इनको, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर इन्होंने बता दिया है, देखिए परिणाम लिखा है 15 नवंबर 2019 तक क्षेत्रीय वेबसाइटों पर घोषित किया जाएगा। मतलब कि आरआरबी की इतनी वेबसाइट हैं, उन पर जो है आपको जो जोन की वेबसाइट है उन पर जो है आपका रिजल्ट दिखाया जाएगा, ठीक है। तो ये इनका पूरा कहना है, और यहाँ पर सारी बातें जो लिखी हैं वो तो आपको पता है पहले से ऑलरेडी, तो इनको करने से कोई मतलब नहीं है। सिर्फ आपको इतना जानना है कि आपका रिजल्ट कब तक आएगा, तो वो 15 नवंबर दिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है। दो वेबसाइट्स पे हमने जाके देखा है, आई थिंक ये वेरीफाइड हो चुका है कि आपका रिजल्ट जो है 15 नवंबर को आ सकता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि आएगा, आ सकता है। और ये जो है 2 वेबसाइट्स ने जो है कंफर्म कर दिया। इससे पहले और भी वेबसाइट हैं जो कि 31 नवंबर तक बता रहे हैं कि 31 नवंबर तक आ जाएगा। लेकिन फ्रेंड देखिए, ऐसा है कि 31 नवंबर थोड़ा ज़्यादा दूर हो गया है, और अभी जो सारी जो है, देखिए दिवाली के बाद जो है लगभग 15 नवंबर को आ जाना चाहिए, ठीक है, ओके। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो अच्छी लगी है, अच्छी लगी तो लाइक करिए, इस वीडियो को शेयर करिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बेस्ट ऑफ लक आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।